हेलो दोस्तों, क्या आपने आजकल कुछ नोटिस किया? ऑफिस में, मेट्रो में, घर में हर तीसरा बंदा खांसी रहा है। और ये नॉर्मल खांसी नहीं है। लोग 2 हफ्ते से परेशान हैं, एंटीबायोटिक्स खा रहे हैं, सिरप्स पी रहे हैं, बट ये खांसी है कि जाती ही नहीं है। अगर आप भी यही सोच रहे हैं कि मुझे क्या हो गया, तो घबराइए मत, यू आर नॉट दी अलोन। अभी हम फेब एंड मार्च के ट्रांजिशन फेज में हैं, जिसे वसंत ऋतु भी कहा जाता है। मौसम बदल रहा है और हवा में H3N2 एंड पॉलन ग्रेन्स का अटैक हो रहा है। आज मैं आपको बताऊंगा कि ये वाली खांसी अलग क्यों है एंड एंटीबायोटिक्स काम क्यों नहीं कर रही है। और वीडियो के एंड में मैं आपको दूंगा एक 7 डेज कफ रीसेट चैलेंज। ट्रस्ट मी, अगर आपने इसे फॉलो किया तो आपके लंग्स आपको जरूर थैंक यू बोलेंगे। सबसे बड़ी गलती जो लोग कर रहे हैं, मेडिकल स्टोर जाके अजिथ्रोमाइसिन, अमोक्सिसिलिन खरीद के ले आते हैं। ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं है, ये ज्यादातर वायरल इन्फेक्शन है या एलर्जिक ब्रोंकाइटिस है। एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया को मारती है, वायरस को नहीं। जब आप जबरदस्ती एंटीबायोटिक्स खाते हैं तो आप अपनी बॉडी की इम्यूनिटी को कंफ्यूज कर देते हैं और गट हेल्थ खराब कर लेते हैं। इस बार की खांसी ड्राई कफ है, मतलब बलगम नहीं निकल रही, बस गले में खराश है। इसका इलाज दवा से ज्यादा परहेज है, यानी कि प्रिकॉशन। द 7 डे कफ रीसेट चैलेंज। मैं आप सबको चैलेंज करता हूं, सिर्फ 7 दिन के लिए अपनी बॉडी को रीसेट करते हैं। ये रहा आपका एक्शन प्लान, तो पेन पेपर उठा लीजिए। रूल नंबर 1, द वार्म वाटर शपथ। अगले 7 दिन गलती से भी ठंडा पानी या फ्रिज का पानी नहीं पी लेना। ओनली ल्यूक वार्म वाटर, गुनगुना पानी। ये आपके थ्रोट की इन्फ्लेमेशन को शांत करेगा और म्यूकस को पिघला देगा। रूल नंबर 2, द PM 2.5 बैरियर। जब भी घर से बाहर निकले, मास्क लगाना शुरू कीजिए वापस से। नॉट फॉर कोविड बट फॉर पॉलन एंड डस्ट। अभी हवा में फ्लावर्स के पॉलन है जो आपके गले को टिकल कर रहे हैं। सो मास्क इज योर शील्ड। रूल नंबर 3, द नाइट रिचुअल। सोने से ठीक 2 मिनट पहले स्टीम लीजिए और उसके बाद नमक के पानी से गरारे कीजिए, गागल्स कीजिए। ये आपके गले के बैक्टीरियाज को और एलर्जेंस को फ्लश आउट कर देगा, ताकि आप रात को चैन से सो सकें। रूल नंबर 4, द मैजिक इंग्रेडिएंट, मलट्ठी। एक छोटा सा टुकड़ा मलट्ठी मुंह में रखिए और उसे चूसिए। मलट्ठी इज अ नेचुरल ब्रोंकोलाइटर। ये आपकी सांस की नली को खोलता है और ये साइंटिफिक एंड इफेक्टिव है। अब चैलेंज का सबसे मुश्किल पार्ट, डाइट। तो 7 दिन के लिए इन 3 चीजों को बिल्कुल नो कीजिए। नंबर 1, शुगर। शुगर इन्फ्लेमेशन बढ़ाती है, तो शुगर को बिल्कुल नो कर दो। नंबर 2, दही। रात को दही बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये म्यूकस को बढ़ाता है। नंबर 3, डीप फ्राइड फूड। तेल वाला खाना गले को और ड्राई करेगा। तो घर का सिंपल खाना, खिचड़ी, सूप। दोस्तों, ये चैलेंज सिर्फ वायरल एंड एलर्जिक कफ के लिए है। अगर आपको सांस लेने में तकलीफ हो रही है या हाई फीवर है 3 दिन से या खांसी में खून आ रहा है, तो प्लीज हीरो मत बनो, डॉक्टर को दिखाओ। क्रिटिकल केयर इज वेरी इंपॉर्टेंट, बट 80% लोगों के लिए ये 7 दिन का चैलेंज ही काफी है। तो जल्दी से कमेंट में लिखे चैलेंज एक्सेप्टेड, अगर आज से ही आप इस चैलेंज को शुरू कर रहे हैं। दिस इज हरसिमरन सिंह साइनिंग ऑफ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।